हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं JCI का जिस चीज का एग्जाम क्लियर हुआ है उसका टाइपिंग टेस्ट के बारे में। हम कैसे टाइपिंग करें जिससे हमारा टाइपिंग स्पीड भी इंक्रीज हो, और हम कहां से प्रैक्टिस करें ये टाइपिंग करने का, जिससे हमें एग्जाम जिस वक्त देंगे उस वक्त हमें सारा चीज का नॉलेज रहे। हाँ, कैसे टाइपिंग करना है, क्या करना है, इसके बारे में ही मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए, जैसे मैं ये गूगल क्रोम खोल लिया, आप कोई भी ब्राउजर खोल लीजिएगा। गूगल क्रोम पे मैं जैसे ही लिखता हूँ JCI, तो JCI लिख लीजिए। JCI लिख के ये हम इंटर कर दें। ठीक है, अब हम JCI के वेबसाइट पे आ गए। अगर ये लिंक आपको चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कोई टेंशन नहीं लेने की जरूरत है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे JCI ने खुद प्रैक्टिस के लिए दिया है, प्रैक्टिस टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे लिख रखा है JCI। जैसे ही प्रैक्टिस टाइपिंग टेस्ट पे हम क्लिक किए तो ये देखिए, ये डमी जैसे हमारा एग्जाम में जो फॉर्मेट में आएगा वैसा ही फॉर्मेट यहाँ पे खुल गया। एग्जाम में हमारा ऐसे ही रहेगा, यहाँ पे हमारा रोल नंबर, पासवर्ड, पिन कोड रहेगा। ठीक है दोस्तों, अब हमें क्या करना है, सबमिट करना है। जैसे ही सबमिट किए तो ये देखिए हमें पूछ रहा है हमारा जो रोल नंबर है, ये सब डमी है, ये डमी बता रहा है, पर हमारे एग्जाम में ऐसा ही रहेगा सेम। हमें क्या करना है, आई कंफर्म। हम कंफर्म पे क्लिक किए, उसके बाद ये लिख रहा है इंग्लिश कीबोर्ड टेस्टिंग, मतलब ये 2 मिनट हमें दे रहा है, ड्यूरेशन 2 मिनट दे रहा है हमें कीबोर्ड को टेस्टिंग करने के, क्योंकि किसी कीबोर्ड में होता है कोई बटन काम नहीं करता है, कुछ कीबोर्ड चलता ही नहीं रहता है। तो ये सब टेस्टिंग करने के लिए आप अपने कीबोर्ड को टेस्टिंग कर लीजिए, सही से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब हम देखिए यहाँ पे लिखा आर यू श्योर कंटिन्यू टाइपिंग इन इंग्लिश। ठीक है, ओके कर दिए। अब हम ओके करने के बाद ये देखिए यहाँ पे लिख रखा है इंटरनेट हैज बीन ब्रॉट, जो भी ये लिख रखा है ये हमें 2 मिनट तक ये सारे वर्ड को हमें ए से जेड तक टेस्ट कर लेना है, ये चल रहा है कि नहीं, या कैप्सूल या सेमीकोलन, ये सभी को टेस्ट कर लेना है। ठीक है, ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ठीक है, अब देखिए मैं जैसे ही यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं मान लीजिए मैं ये यहाँ पे लिख देता हूँ। देखिए इंटरनेट देखिए, मैं जैसे टाइपिंग टेस्ट का ये करके देख लिया, जहाँ सही कीबोर्ड चल रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से सबमिट कर देता हूँ मैं। जैसे ये देखिए अभी टाइम चल रहा है तो अभी ये सबमिट नहीं होगा, तो इसके लिए मैं थोड़ा देर आपको स्किप करता हूँ, उसके बाद आपको फिर से मैं बताता हूँ। देखिए अब ये खत्म होने वाला है। जैसे ही मैं ये टाइपिंग कर लिया, अब ये खत्म हो गया। देखिए मेरा टाइम खत्म हो गया। अब हम क्या करेंगे, स्टार्ट टाइपिंग पे। स्टार्ट टाइपिंग पे वो मैं डमी कर रहा था, इसके लिए आपको ऐसे दिखाया। ठीक है, अब हम स्टार्ट टाइपिंग के यहाँ पे सारा हम इंस्ट्रक्शन पढ़ लेंगे। ये जो भी लिख रखा है, ये फंक्शन की, ये टैब, विंडो, ये सब ये हम सारा अपना रीड कर लेंगे एक बार। ठीक है, इसके बाद आई एम रेडी टू बिगिन। ठीक है, अब ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टाइम चलने लगा। यहाँ पे हमें आना है और यहाँ पे टाइपिंग करना है, और हमें चेक करना है कि हमारा एक्यूरेसी क्या है, हमें सब चीज ये बताएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आके आप अपना चेक कर सकते हैं, और यहाँ पे सारे चीज आपको बताता रहेगा। अगर कोई दिक्कत होता है, नहीं ये आप में आता है, तो हमें आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपको बताएंगे कि ये कैसे चलता है। ठीक है।